अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो हम बना रहे हैं रेक्टिफायर पे, डायोड पे। ये ओवन में इस्तेमाल होता है। ये ओवन में जो है रेक्टिफिकेशन के लिए इस्तेमाल होता है, डीसी वोल्टेज करने के लिए। ये ओवन के लगा होता है कि जहाँ पे जो ओवन के, ये देखें आपको नज़र आ रहा होगा कि देखें ये ओवन के साथ ये रेक्टिफायर लगा होता है, जहां पे ये आपका कैपेसिटर लगा। तो कैपेसिटर के साथ एक साइड होती है, दूसरी साइड जो होती है वो बॉडी के साथ साथ टच होती है। जो एनोड होता है वो कैपेसिटर के साथ होता है, कैथोड जो है वो बॉडी के साथ अटैच होता है। इसी तरह हम अब इस पे काम करेंगे। ये हमारा जो है, ये इसकी ना दो साइडें होती हैं, एनोड और कैथोड। और ये जैसे दूसरे रेक्टिफायर पे मैंने वीडियो बनाई थी, ये भी सेम उसी ही तरह है। ये देख लें आप, यहाँ से यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, ये इसका निशान आ गया, सिंबल आ गया है, जो कि इसके ऊपर मेंशन किया हुआ है। ये देखें आप, उस नज़र आपको आ रहा होगा, ये मेंशन किया हुआ है उन्होंने। इसके साथ ही ये इसकी जो साइड है, ये वाली साइड है, ये हमारी साइड है पॉजिटिव साइड, जिसे बोलते हैं नेगेटिव साइड। ये जो साइड है ये हमारी एनोड है, ठीक है। ये साइड एनोड साइड ये है। ये साइड इसकी जो है ये कैथोड है, इसे बोलते हैं कैथोड, ठीक है जी। जो हमने पहले आपको जो वीडियो बनाई थी, इतनी वीडियो है इस पे, काफी ज्यादा मेरी वीडियो है, जो आप देख सकते हैं कि इस सिर्फ और सिर्फ जो है ये रेक्टिफायर के ऊपर बनी हुई है सारी वीडियो, ठीक। ये कैथोड है इसका, एनोड और कैथोड दो इसकी जो हैं, ये दो चीजें इसकी होती हैं दोनों। अब इसको चेक कैसे किया जाता है, ये उसी तरीके से हम इसको चेक करेंगे जैसे कि आम जो रेक्टिफायर है चेक होता है। जो आम, इसको देखें, ये आम मीटर से ये चेक हो जाता है। जो आम रेक्टिफायर है, जो आप डिजिटल से भी चेक कर सकते हैं, ये जो मीटर डिजिटल होते हैं इनसे। लेकिन ये जो है वो मैनुअल से चेक होगा। ये देखें, ये ठीक है। अगर मैं इस तरह इसको लगाऊंगा तो ये देखें ठीक है, ये करंट पास नहीं कर रहा। ये भी इसके साथ ही का है। ये देखें, ये साइड इसकी है कैथोड है, ये एनोड है। ये मैंने इस जैसे मीटर की सुई फुल चलेगी, और इस तरह आप चेक करेंगे नीडल इस तरह भी फुल। ये देखें, ये खराब हो चुका है, ये शॉर्ट है। लेकिन ये शॉर्ट और जो डेड है ना, इसमें थोड़ा सा ये फर्क आता है। जो शॉर्ट होता है ना भाई, शार्ट में ये फर्क आता है कि शार्ट जो है ये डायरेक्ट हो जाता है, जिससे फ्यूज भी बंद हो सकता है, कैपेसिटर भी शॉर्ट हो सकता है, या और कोई चीज़ ऐसी हो सकती है जो ख़राब हो जाए, जल जाए। लेकिन जो डेड हो जाए, डेड बिल्कुल ये शो ही नहीं करता, वो डेड हो जाता है। ये चेक कर लेते हैं इसमें। अच्छा, ये तो और चीज़ आ गई है, ये देखें, ये वाला है, ये लगा। लेकिन आप देखेंगे इसमें दो लगे हुए हैं, ये दो चीज़ें, ठीक है। अब आप देखेंगे कि ये क्या है, ये सेफ्टी के लिए लगा होता है। ये भी, ये अगर ज्यादा स्पाइक आ गए ना डीसी की या कैपेसिटर में ज्यादा स्पाइक आ जाए, तो ये आपस में शॉर्ट होके जो है कि फ्यूज को बर्न कर देता है। ये जो चीज है, ये वाली चीज है, ये इसमें इस तरह देखें, दो रेक्टिफायर लगे होते हैं, इस तरह है। ये एक इधर मैंने इस तरह लगा दी रेक्टिफायर इस तरह, और एक ही इस तरह लगा के इसको भी इस तरह लगा दी। ये दो रेक्टिफायर होते हैं जो बराबर इस तरह अगर लग जाएं तो दोनों तरफ से आप जाहिर है, ये आप समझते हैं इस बात को कि इधर से जब ये इधर से पॉजिटिव जाएगा इधर से, तो ये आगे इस तरफ नहीं गुजरने देगा। अगर हम इधर से इसको पॉजिटिव देंगे तो इधर से ये नहीं, इस तरह दोनों तरफ ये डेड बताएगा। अब इसमें देखें, चेक करें कि ये लगा हुआ है कहाँ पे, ये पड़ा, ये वाला, ये देखें, ये इधर है। इसको चेक करना, ये देखें दोनों तरफ जो निशान ये हैं, ये इसको चेक करेंगे हम। ये कैपेसिटर के सीधा ऊपर ऊपर लगाया जाता है, ताकि कैपेसिटर, ये इस तरफ लगाया मैंने, ये ठीक है, ये ओके है, बिल्कुल सही है। अब इसके साथ ही ये आ गया है, ये देखें, ये भी वही चीज है। ये देखें, एक तरफ से शॉर्ट हो गया, अब दूसरी तरफ इसकी चेक करते हैं। ये दोनों तरफ से, ये भी दोनों तरफ से शॉर्ट हो गया। कोई ऐसा आए, कोई वोल्टेज आप पाए या जो भी हो, जो दोनों तरफ से शॉर्ट हो चुका है। ये एक तरफ से खराब है, ये देखें, एक तरफ से, ये देखें रीडिंग नहीं बता रहा, ये देखें इस पे निशान लगा हुआ है, ये देखें डबल। लेकिन एक तरफ से बता, इसकी एक जो है, एक शॉर्ट हो गई, इसमें एक शॉर्ट हो गया है रेक्टिफायर। अगर ये वाला ऐसा मसला, तो इसको आप कैपेसिटर के ऊपर से निकाल दें तो तब भी आपका जो है ओवन ऑन हो जाएगा, कोई मसला। इसको निकाल भी दें तो
ये शॉर्ट हो जाए, ये नया लगाना पड़ेगा। अब मसला आ गया है इसमें कि इसको आप इस मीटर से भी चेक कर सकते हैं या नहीं, ये मैं अब चेक करने लगा हूं कि इससे भी हम चेक कर सकते हैं कि नहीं। अब इसको हम यहां से यहां करके ये डाइवर्ट मोड पे मैं लगाऊंगा, तो इसको चेक करूंगा इससे। ये देखें, इससे ये डेड बता रहा है, दोनों तरफ से रीडिंग नहीं दे रहा, क्योंकि इसके पास इतनी ताकत नहीं है कि ये अंदर से इसको पास कर सके, क्योंकि ये डाइवर्ट मोड पे है, ये जो है ये हमारा रेजिस्टेंस मोड पे है। ठीक है, ये डाइवर्ट पे इतनी ताकत नहीं इसमें होती कि ये पास करे। इसके लिए हमने करना क्या है, एक सप्लाई आपने कोई भी ले लेनी है, चाहे 9 वोल्ट ले ले, 12 ले ले, छोटी ले ले, बड़ी ले ले, कोई मसला नहीं, तो बेशक 2 सेल ले लें, आम बैटरी सेल। जैसे कि आपको पता है कि इधर से इसको पॉजिटिव इसने पास कर देना है, मैंने इधर को इस तरफ इसको लगाता हूं मैं अगर, और ये लाइन इसकी दूसरी है, वहां से मैंने अप्लाई कर दिए हैं तकरीबन 12 वोल्टेज। अब मैं इस मीटर को जो है रेंज इसकी सेट करूंगा डीसी 20 वोल्ट पे। अब इसको चेक करने का तरीका ये है कि नेगेटिव को मैं नेगेटिव ही यहां पे लगा दूंगा, और ये पॉजिटिव जो है इसको मैं इधर लगाता हूं। जैसे ये देखें इधर लगाता हूं तो मीटर की रीडिंग जो है ये देखें उधर से ये मीटर की इसकी प्राप के साथ रीडिंग शो होना शुरू हो गई। इसका मतलब है कि ये वाला हमारा जो है रेक्टिफायर ये ठीक है, ये डाइवर्ट हमारा ठीक है। दूसरी तरफ से इसको हम इस तरफ ही चेक करेंगे, अगर इस तरफ बिल्कुल वोल्टेज ना आए तो फिर ये सही है, लेकिन नहीं ना आ रही, ये ठीक है। अब इस तरफ लगाएंगे तो ये वोल्टेज शो कर रहा है, ये ठीक है। इसको चेक करने का आसान हल ये होता है कि इस तरह इसको चेक किया जा सकता है। ये इसके है चेक करने का तरीका है, डायोड चेक कर लें, इससे के साथ इस मीटर से भी चेक करना आपको बता दिया, इस पे भी चेक करना बता दिया। ये जो शॉर्ट है ये तो अगर आप इससे भी चेक करेंगे, डायोड मोड पे करेंगे या इसको बजर मोड पे करेंगे तो इससे कोई इशू नहीं, इसका कोई मसला नहीं। ये शॉर्ट ही बताएगा इसे, ये ठीक नहीं बताएगा। लेकिन आप इससे ये फाइंड आउट नहीं उस वक्त तक कर सकते जिस वक्त तक अगर ये ठीक हो तो ये दोनों तरफ से आपको डिजिटल, ये देखें शॉर्ट बता रहा है ये इसको हम इस पे लगा के देखें, इस पे लगाएंगे, ये देखें इस पे बजर मोड पे ना, ये नहीं बता रहा है, ये देखें ये शॉर्ट बता रहा है, लेकिन बजर इसमें ये दे रहा है। ठीक, ये शॉर्ट बता रहा है क्योंकि हाई वोल्टेज है ना, इसलिए ये देखिए दोनों तरफ से शॉर्ट बता रहा है, ये खराब है। ये तरीका इसको चेक करने का, इसको लगाने का भी तरीका आपको पता चल गया, इसको चेक करने का भी तरीका पता चल गया। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता एक एक चीज की रोज के हिसाब से डेली बेसिस पे वीडियो आएगी, और आपने वीडियो रोज आपने देखनी है, इंशाल्लाह डेली बेसिस पे वीडियो आएगी। और मेरा चैनल जो है इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें, इसको लाइक भी करें और दोस्तों का शेयर भी करें। देखें इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए, बड़ी मालूमाती वीडियो, जो भी बनाता हूँ वीडियो में आपको बहुत ही अच्छी तरह समझाने की कोशिश करते हैं, इसलिए जरूर लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।